ये एक हेजहॉग है और ये जब ख़तरा महसूस करता है तो अपने आप को इस तरह गोल कर लेता है, एक बॉल की शक्ल इख्तियार कर लेता है, ताकि इसके जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, बाकी चारों तरफ तो इसके कांटे होते हैं, लेकिन जिसकी वेंट्रल साइड नीचे वाली साइड देखें तो उसमें इसका पेट खाली होता है कांटों से, इसका मुंह खाली होता है, तो इसका जो प्रेडेटर है वो इसको पकड़ सकता है आसानी से। तो अपने बचाव के लिए ये अपने आप को इस तरह रोल कर लेता है, एक गोल सी गेंद की शक्ल में आ जाता है। तो इससे जो प्रेडेटर है वो थोड़ी देर ट्राई करता है, जब इसको कोई कामयाबी नहीं होती तो चला जाता है और ये फिर दोबारा से उठ के चल पड़ता है।